सीधा रहिए, एकदम आप आराम से सीधा रहिए, रिलैक्स होकर जाइए। दिक्कत नहीं। सीधे सीधे रखो। ओके, मेरे हाथ में बस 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 बस, लूज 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 लूज। चलिए जरा इस पे आइए, तो आप इस पे लेट जाइए। थोड़ा गहरी सांस लेनी है, छोड़ना है, छोड़िए, बाबू देखो ऐसे ऐसे, समझी? चलो रिलैक्स, ओ गुड, फिर एक बार छोड़, गुड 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 गुड, फिर एक बार छोड़िए, बस बस बस। जरा करवट जाइए, तो जरा करवट मेरी तरफ, इसको बोलना बोलिए, इसको सीधा रखिए, इसको सीधा रखिए, एकदम रिलैक्स रहिए। कोई दिक्कत नहीं। चलिए इधर हाँ गुड, लूज लूज, एक बार और, एक बार लूज रखो। कोई दिक्कत नहीं। सीधे हो जाओ, सीधे लेट जाओ। इसमें दर्द है क्या? ऊपर लेट तो थोड़ा एक बस रोक लो। चलिए जरा बैठिए, तो आप करके इसको निकाल दीजिए। दोनों हाथ लाइए, पीछे फंसाइए, हाथ पीछे फंसाइए। गुड, बस थोड़ा सा आगे, थोड़ा सा आगे। अभी थोड़ा चल के देखो, कोई दिक्कत? नहीं। ठीक हो? हाँ।